बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम है एहसन शहजाद। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एहसन बाइक रिपेयरिंग। दोस्तों, आज जिस टॉपिक पे अपनी वीडियो बनानी है वो है जी हाई स्पीड मोटर बाइक। चाइना की मोटर बाइक है, इसके इंजन में कोई शोर है, ख़तरनाक आवाज़ें हैं, उनको ख़त्म करना है। आप सब दोस्तों को उसका साउंड भी सुनाते हैं और ये भी बताते हैं तफसील के साथ कि वो साउंड किस चीज़ का है, कौन सी चीज़ें इसमें फ़ारिग हो चुकी हैं और कैसे इंस्टॉल करनी है, आवाज़ कैसे खामोश करनी है, वो आप सब दोस्तों को बताते हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलिए दोस्तों, अपना काम शुरू करते हैं। दोस्तों, मोटर बाइक को करते हैं स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये दोस्तों, आप दोस्तों को साउंड सुनाते हैं सबसे पहले। दोस्तों, सबसे पहले गियर लीवर को खोल लेना है। गियर लीवर खोलने के बाद मैग्नेट केस खोल लेंगे। उसके बाद जो इसका मैग्नेट है इसको बाहर खोल लेंगे। मैग्नेट चाबी की मदद से इसे पकड़ लेंगे। उसके बाद 14 नंबर रिंग स्पैनर से इसे खोल लेंगे। सेंटर वाला जो इसका नट है इसको खोल लेंगे। दोस्तों, 14 नंबर नट खोलने के बाद जो मैग्नेट पुलर है इसको मैग्नेट में टाइट कर देंगे। दोस्तों, मैग्नेट पुलर टाइट करने के बाद रेंच की मदद से और 17 नंबर स्पैनर की मदद से इसको टाइट करेंगे और खोल लेंगे। जैसे जैसे दोस्तों इसको टाइट करते जाएंगे, ऐसी जो मैग्नेट है ये बाहर आ जाएगा। दोस्तों, मैग्नेट खोलने के बाद जो इसके पेच लगे हैं इनको किसी भी टी रॉड की मदद से और हैमर की मदद से इनको पंच करना है। उसके बाद दोस्तों स्क्रू ड्राइवर की मदद से इन्हें खोल लेंगे। दोस्तों, पेच खोलने के बाद मैग्नेट प्लेट को स्क्रू ड्राइवर की मदद से बाहर निकाल लेंगे। दोस्तों, मैग्नेट प्लेट खोलने के बाद जो फ्रंट टिक्की है इसको भी खोल लेंगे। दस नंबर वाला काबला लगता है दूसरी साइड इसको। दोस्तों, फ्रंट टिक्की खोलने के बाद मैग्नेट को हल्का सा फिट कर देना है। उसके बाद इसकी टाइमिंग सीधी कर देनी है। टाइमिंग सीधी करने के बाद जो 8 नंबर वाले जो काबले लगे हैं इनको खोल लेंगे 8 नंबर रिंग स्पैनर से। दोस्तों, फ्रंट स्प्रॉकेट के जो काबले हैं इनको खोलने के बाद स्प्रॉकेट को बाहर निकाल लेंगे। टाइमिंग वाली जो स्प्रॉकेट है ये दोस्तों जो ख़तरनाक आवाज़ मोटर बाइक की मैंने सुनाई है ये टाइमिंग चैन और गोटेस की फारिग थी, इनकी आवाज़ थी। अभी न्यू इसमें डालते हैं, वो आप सब दोस्तों को दिखाते हैं। दोस्तों, 14 नंबर एक्सटेंशन पिन का जो नीचे काबला लगा है इसको भी खोल लेंगे।
ये दोस्तों जो पेन है ये बाहर आ गई है। अभी दोस्तों इसको करते हैं वॉश, उसके बाद आपको इसकी सेटिंग का तरीकाकार बताते हैं। दोस्तों वॉश करने के बाद सबसे पहले टाइमिंग चैन की फिटिंग करेंगे। 84 नंबर का दोस्तों जो चाइना की मोटर बाइक है, 84 नंबर का टाइमिंग चैन लगता है इसे, और जो होंडा सीडी है उससे 82 नंबर का टाइमिंग चैन लगता है। हमारे पास दोस्तों मैग्नेट है। मैग्नेट की मदद से चैन को दूसरी साइड अंदर से निकाल लेंगे। न्यू गोड दोस्तों देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों बड़ी गोट, दोस्तों जो बड़ी गोट है ये आप दोस्तों को दिखाते हैं जब काबले वाली जगह सामने आई, जो सुराख है वो सामने आ जाए तो 10 नंबर का जो काबला है ऐसे फिट कर देना है गोट का। उसके बाद दोस्तों मैग्नेट थोड़ी देर के लिए फिट कर देंगे टाइमिंग सीधी करने के लिए। टाइमिंग को सीधा कर लेना है। उसके आगे जो टाइमिंग चैन वाली जो सब प्रॉकेट है दोस्तों, इसका जो कट बना है टाइमिंग इसकी सीधी कर लेंगे। टाइमिंग दोस्तों इसकी सीधी हो चुकी है। टाइमिंग दोस्तों मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूँ सिर्फ टाइमिंग के ऊपर कि टाइमिंग किस तरह इसकी की जाती है। टाइमिंग का जो तरीकाकार है दोस्तों, ये सामने आप टी का निशान देख रहे हैं। ये टी का निशान जो सामने कट है, इस कट और जो ये सामने कट है, इन ये दोनों आपस में आमने सामने हो, और जो छोटी सी प्रॉकेट का ये जो छोटा कट है दोस्तों, ये वाला ये कट और ये कट आमने सामने हो, ये दोस्तों टाइमिंग का तरीकाकार है। दोस्तों टाइमिंग सीधी करने के बाद जो 9 नंबर वाले काबले हैं छोटी सी प्रॉकेट वाले, इनको फुल टाइट कर देंगे। उसके बाद दोस्तों फ्रंट टिक्की फिट कर देंगे। दोस्तों फ्रंट टिक्की फिट करने के बाद जो मैग्नेट प्लेट है इसकी फिटिंग करेंगे। फिटिंग करने से पहले दोस्तों जो इसके सील छले हैं इनको चेंज करेंगे, न्यू इंस्टॉल करेंगे। तीस 5 इसका नंबर है दोस्तों, 9 की सील है, 2 इसके साथ पेच हैं, एक बड़ा छल्ला है, 2 छोटे छल्ले और एक सील है। ये पूरी किट होती है दोस्तों। सील फिट करने के बाद दोस्तों छल्ला इसके ऊपर चढ़ा लेना है। उसके बाद 2 छोटे छल्ले हैं दोस्तों, पुराने छल्ले बाहर निकाल लेंगे। न्यू छल्ले इसमें इंस्टॉल करेंगे। उसके बाद दोस्तों जो मैग्नेट प्लेट है इसकी फिटिंग कर देंगे।
उसके बाद दोस्तों मैग्नेट फिट कर देंगे, 14 नंबर वाला नट लगा देंगे। दोस्तों मैग्नेट फिट करने के बाद जो इसकी एक्सटेंशन पिन है इसकी फिटिंग कर देंगे। अभी दोस्तों मुकम्मल फिटिंग के बाद इसका मैग्नेट केस लगाते हैं, गियर लीवर लगाते हैं, उसके बाद इसका साउंड सुनाते हैं। दोस्तों टाइमिंग चेंज करने के बाद मोटर बाइक को करते हैं स्टार्ट। इसका तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इंशाल्लाह किसी नेक्स्ट अच्छी वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।